गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स एंड वेलकम फॉर योर नेक्स्ट मैथ लेक्चर. ओके नाउ स्टूडेंट्स, एज यू ऑल नो, वी हैव कंप्लीटेड विद मल्टीप्लिकेशन पार्ट वन एंड देन डिवीजन पार्ट वन एंड वी हैव स्टार्टेड विद अ न्यू चैप्टर. सो विच चैप्टर वी हैव स्टार्टेड? यस, वी हैव स्टार्टेड विद अ न्यू चैप्टर, दैट इज कॉइन्स एंड नोट्स. Okay, now I have explained you all how you will get about coins and notes, and coins and notes are the two types of currency. So in the previous lecture we learned about the change for 1 rupee, the change for 2 rupee, the change for 5 rupee, the change for 10 rupee, and the change for 2000 rupee. Okay, and we learned some match the following as well, okay, in the previous lecture. Now students, in today's lecture we are going to study the further part of this chapter. Okay, now let us study further. Now students, on page number 67 in your combined book, on page number 67, it is summative assessment. So the first question is, write the correct number in the square. Okay, you have to write the correct number in the square. You all can see the empty squares. Okay, so there you have to write the correct numbers. First students, try to understand the question. First, what you are supposed to do, first you need to understand the question. Okay, so here in this you can see they have mentioned 5 rupee notes, 10 rupee notes, 2 rupee coins and 10 rupee notes. Now this 2 rupee coins and 10 rupee notes, I have highlighted it with red color because it is only one question. I was not having space, so I have written it below. But in your combined book, it is the one question, one sentence itself. Okay, so these 5 rupee notes, 10 rupee notes and these 2 rupee coins and 10 rupee notes, we have to find using these notes and coins to find out the total value of this rupee 50 note. See, they are showing the arrow. Where they are showing the arrow? Towards 1 rupee 50 note. That means you have to find out this notes by taking the total value of 50 rupees. Okay. Now first is 5 rupee notes. Pehla kya hai? 5 rupee notes. Aapko प्रॉपर वो 5 रुपी नोट्स का नंबर बताना है जिसका आप टोटल करने के बाद आपको 50 रुपए मिलेगा व्हेन यू विल गेट 50 रुपीस. ओके, सो आई विल टेल यू, द इजीएस्ट फॉर्म इज दैट वी हैव टू फाइंड आउट द टोटल वैल्यू, दैट इज 50, राइट. फर्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट 5 रुपी नोट्स. ओके, नाउ स्टूडेंट्स, इज 50 डिविजिबल बाय 5? 55 के टेबल में आता है. यस, हाउ मेनी इज आर 5? 10s are. So the first you require, that is 10 notes of 5 rupees. How many notes you required of 5 rupees? 10 notes. Okay, so 5 multiplied by 10, you will get the answer as 50. Okay, understood. Jab aap 10 5 rupees ke notes collect karenge, tabhi aapko total kya milega? 50 rupees milega. Understood? ओके, सेकेंड वन इज 10 रुपी नोट्स. अभी आपको क्या फाइंड आउट करना है कि 50 रुपए बनाने के लिए 10 रुपए के कितने नोट्स लगेंगे. ओके, तो आप पहले ये देखो कि 50 रुपए, सॉरी 50 इज कमिंग इन 10s टेबल. यस, हाउ मेनी इज आर 5s आर. सो द आंसर इज 5. ओके, सो 5 मल्टीप्लाई बाय 10, यू विल गेट द आंसर इज 50. ओके, अगर एक नोट 10 रुपए का है, काउंट ऑन योर फिंगर्स. ओके, ऑन योर फिंगर्स, फर्स्ट ओपन योर फिंगर थम, दैट इज 1 10 रुपी नोट, सेकेंड 10 रुपी नोट, थर्ड 10 रुपी नोट, फोर्थ 10 रुपी नोट एंड फिफ्थ 10 रुपी. सो लाइक दैट योर 5 फिंगर्स आर ओपन, ईच फिंगर इज ऑफ 10 रुपीज. सो नाउ 10 + 10 = 20, + 10 = 30, + 10 = 40, + 10 = 50. हो गया 50 रुपीज. यस, सो आपको 10 रुपीज के ऐसे 5 नोट्स चाहिए जिसका आपको टोटल मिलेगा 50 रुपीज. ओके, नाउ नेक्स्ट इज हाउ मच
कॉइन्स एंड नोट्स यू रिक्वायर्ड टू मेक 50 रुपीज, आपको 2 रुपीज के कितने कॉइन्स लेने पड़ेंगे और 10 रुपए के कितने नोट्स लेने पड़ेंगे, जिसका आपका टोटल वैल्यू हो जाएगा 50 रुपीज। ओके, सो फर्स्ट लेट अस सी हाउ मेनी 2 रुपी कॉइन्स यू कैन टेक। इफ यू टेक 5 2 रुपी कॉइन्स, सो 5 2 इज 10। ओके, अगर आपने 2 रुपए के ऐसे 5 कॉइन्स कलेक्ट किए तो 5 मल्टीप्लाई बाय 2 कितने हो जाएगा, 10 रुपीज ही हो जाएगा। लेकिन आपको कितने चाहिए, 50 रुपीज चाहिए, तो कॉइन्स का 10 रुपीज हो गया बराबर। अभी कितना बाकी है, 40 रुपीज बाकी है, तो आप 10 रुपीज के कितने नोट्स यूज करेंगे, 4 नोट्स ऑफ 10 रुपीज। ओके, सो टू मेक टोटल 50 रुपीज, इफ यू यूज 5 2 रुपी कॉइन्स, सो दैट यू विल गेट टोटल 10 रुपीज, एंड 4 10 रुपी नोट्स दैट यू विल गेट 40 रुपीज। सो 40 प्लस 10 यू विल गेट द टोटल एज 50 रुपीज। इज दैट क्लियर? These 2 rupee coins and 10 rupee notes, you can take it as in your whichever is possible to you. Like if you will take more coins and less notes, then also it is okay. It is not necessary that you have to take 5 2 rupee coins. You can take more coins and less notes also. Is that clear? Okay. So this was the first question about how to find out the change for the 50 rupees note. Now let us study further. Now here the second is how much change you want for 100 rupee notes. Now it is 100 rupee note. Okay. Now students, first is आपको 100 rupees total बनाने के लिए 5 रुपए के कितने notes लेने पड़ेंगे वो देखना है, ठीक है? तो 5 रुपए के कितने नोट्स लेने पड़ेंगे, लेकिन पहले हम देखेंगे कि 100 इज कमिंग इन 5 टेबल। नाउ यू डोंट नो इट ओरली, राइट? अब देखो, यू कैन डिवाइड इट एंड सी। सो फर्स्ट यू विल टेक 1। नाउ 1 इज लेस देन 5, सो यू कांट टेक 5 वन्स ऑफ 5। ओके, सो यू विल सी 1 एंड 0, वी आर डूइंग डिविजन एंड दैट ऑल्सो ओरली। Okay, so we'll take only 1 and 0, that is 10. Okay, so 10 is coming in 5's table. Yes, 5 how many is that? 2's are. So 5 2's are 10. Okay, so 0, 0. Now next 0 will come down. So 5 0's are 0. So in quotient, you will get the answer as 20. So if we'll do multiplication 20, then you will get the answer as 100. So 20 multiplied by 5 is equal to 100. ओके, ऐसे आप 20 5 रुपए 5 रुपीस के नोट्स कलेक्ट करेंगे तो आपको टोटल क्या मिलेगा, 100 रुपीस मिलेगा, ठीक है? नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ मच द, अगेन आई हैव रिटन इट मेंशन इट इन रेड कलर बिकॉज इट इज ऑल्सो अ वन क्वेश्चन ओनली, वन सेंटेंस ओनली। ओके, नाउ 10 रुपी नोट्स एंड 20 रुपी नोट्स, आपको 100 रुपीस टोटल 100 रुपीज बनाने के लिए एक साथ आपको 10 रुपीज और 20 रुपीज के कितने नोट्स लगेंगे वो पहले देखेंगे। पहले हम देखते हैं 10 रुपीज के। इफ विल टेक 10 रुपीज के 2 नोट्स, अगर आप 10 रुपीज के 2 नोट्स लेते हैं, सो 10 2 का कितना हो गया, 20 बराबर 20 हो गया, तो वो 20 रुपीज आप साइड में रखो। तो अभी 100 में से आपको 100 बनाना है, लेकिन आपको कितना मिला, सिर्फ 20 रुपीज मिला, तो बाकी का 80 रुपीज आपको फाइंड आउट करना है बराबर। सो 80 रुपीज बनाने के लिए आपको 20 रुपीज के कितने नोट्स लगेंगे, यू नीड 4 नोट्स, 4 नोट्स ऑफ 20 रुपीज। सो 4 2 जा 8 प्लस 1 0 दैट इज 80, ठीक है? एंड 80 प्लस 20 दैट इज 100। सो इफ यू टेक 10 2 नोट्स ऑफ 10 रुपीज एंड 4 नोट्स ऑफ 20 रुपीज, यू विल गेट द टोटल वैल्यू एज 100 rupees. Is that clear? Or you can change also. If you will take 6 notes of 10 rupees and 2 notes of 20 rupees, then also you will get the answer correct. So it depends on you how you will take adjust the 10 and 20 rupee notes. Okay. Next is how much 20 rupee notes you require. How much 20 rupee notes you require. Okay. So now you have to see whether 100 is coming in 20 stable. 100 is coming in 20 stable. 21 is 20, 22 is 40, 23 is 60,
24 is 80, 25 is 100. How many is a 5? So answer is 5. अगर आप 5 20 rupees के notes collect करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? 100 rupees मिलेगा. Understood? Okay. Next is 50 rupee notes. Now 100 rupees come, 100 is coming in 50's table. 50 ones are 50, 52's are 100. Okay. So how many notes you required of 50 rupees? 2 notes. You required 2 notes of 50 rupees. 50 rupees के 2 notes लगेंगे 100 rupees बनाने के लिए. वैसे 20 rupees के 5 notes लगेंगे 100 rupees बनाने के लिए. Is that clear everybody? Okay. Now let us move further. Now here third one, it is 1000. It is 1000. Okay. We have to find out the change of 1000. Now students, tell me 1000 is coming in tens table. You don't know. See now how to find out. 10 ones are 10, 10 twos are 20, 10 threes are 30, 10 fours are 40, 10 fives are 50, 10 sixes are 60, 10 sevens are 70, 10 eights are 80, 10 nines are 90, 10 tens are 100. 10 tens are कितना आ गया? 100. तो हम लोग अभी division भी कर सकते हैं. अगर ऐसा बड़ा number आया और zeros है तो आप लोग easily division कर सकते हो. ठीक है? So we will do the division of 1000 divided by 10. Okay, so 10 tens are 100 आपको मिला और एक 0 बचा है. So that 0 will come down. So 10 zeros are 0. So already 10 tens are 100. 10 plus that 0, it includes 100. So 10 hundreds are, it is 1000. So ऐसे 1000 total बनाने के लिए आपको 10 rupees के 100 notes लगेंगे. कितने notes लगेंगे? 100 notes. So if you do multiplication, 100 multiplied by 10, you will get the answer as 1000. Is that clear everybody? Okay. Now next one. Next one is 20 rupee notes. Now you have to see whether 1000 is coming in 20's table. 1000 is coming in 20's table. It is 25 is 100. अभी देखा हम लोगों ने 25 है ना. So we will do the simple division. 1000 divided by 20. Okay. So 25 is 100. 1 0 बाकी है. So 20 zeros are 0. So that 5 plus 1 0, that is 50. तो आपको 1000 बनाने के लिए 20 rupees के 50 notes लगेंगे. कितने notes लगेंगे? 50 notes. You can do easily division. जो नोट्स दिए उसको आपको ये बड़े नोट के साथ सिर्फ डिवाइड करना है तो आपको इजीली और जो क्वेश्चन आएगा वो आंसर रहेगा. ठीक है? नेक्स्ट 50 रुपी नोट्स. नाउ यू कैन डिवाइड इट बाय 1000 रुपीस. नाउ 50 डिवाइडेड बाय 1000 रुपीस. सो 52 इज 100. ओके, 52 इज 100 एंड दैट 10, दैट इज 20. सो 50 रुपीस के कितने नोट्स लगेंगे 1000 बनाने के लिए? 20 नोट्स. यू रिक्वायर्ड 20 नोट्स ऑफ 50 रुपी टू मेक 1000 रुपीस. इज दैट क्लियर? ओके. नेक्स्ट इज 100 रुपी नोट्स. हाउ मच 100 रुपी नोट्स आर रिक्वायर्ड टू मेक टोटल 1000 रुपीस? सो डिवाइड इट. सो 100 टेन्स आर 1000 रुपीस. सो यू रिक्वायर्ड 10 नोट्स ऑफ 100 रुपीस टू मेक 1000 रुपीस. इज दैट क्लियर? आपको 100 रुपीस के 10 नोट्स लगेंगे. आप अपने फिंगर्स पे भी काउंट कर सकते हो 100 रुपीस. सो 10 फिंगर्स है अपने, तो 10 फिंगर्स ओपन कीजिए. हर एक फिंगर का वैल्यू है 100 रुपीस. हर एक फिंगर का वैल्यू कितना है? 100 रुपीस. सो फर्स्ट 5 फिंगर्स वैल्यू बिकम 500 बिकॉज 100 100 100 100 100 5 फिंगर्स तो 500 हो गया. दूसरे हाथ के 5 फिंगर्स का 500 हो गया. तो 500 प्लस 500 कितना हो गया? 1000 रुपीस. ओके, सो टोटल 10 फिंगर्स मेक 1000 रुपीस. सो दैट इज 1 फिंगर इज ऑफ 100 रुपी. सो लाइक दैट यू रिक्वायर्ड 10 नोट्स ऑफ 100 रुपीस टू मेक 1000 नोट. ओके. Now next is 500 rupees note.
अभी मैंने एक्सप्लेन किया फिंगर्स पे, एक हाथ पे 500 है और दूसरे हाथ पे 500 है, तो 500 प्लस 500 कितना होता है 1000, तो दो 500 नोट्स लगेंगे बराबर। सो यू रिक्वायर टू 500 रुपीस नोट्स टू मेक 1000 नोट, इज दैट क्लियर? ओके, एवरीबडी अंडरस्टूड दिस? ओके, नाउ लेट अस स्टडी फर्दर। Now students, this is a word problem type. Okay, you just need to understand it. Now Ajay has 9 notes. The total value of those notes is rupees 500. Which notes does Ajay have and how many of which? Now listen. Ajay ke paas total kitne notes hai? 9 notes hai. Lekin wo 9 notes kaun se hai wo hame nahi pata hai. ठीक है, लेकिन अजय के पास 9 नोट्स है, लेकिन वो कौन से नोट्स है, कौन से डिनोमिनेशंस है वो हमें नहीं पता है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, वो कौन से नोट्स है। ओके, और उन्होंने क्या बोला है, द टोटल वैल्यू ऑफ दोस नोट्स इज रुपीज 500। उन्होंने बोला है कि अजय के पास 9 नोट्स है और वो 9 नोट्स को आप प्लस एड करेंगे तो उसका आंसर होता है 500 रुपीज। सो विच नोट्स डस अजय हैव एंड हाउ मेनी ऑफ विच। तो उन्होंने बोला है कि आपको क्या फाइंड आउट करना है कि अजय के पास कौन से नोट्स है और कितने के नोट्स है जिसका आंसर आपको 500 चाहिए। ठीक है, सो वी विल टेक इट एज 8 नोट्स ऑफ 50 रुपीज। अगर आप देखेंगे 8 नोट्स ऑफ 50 रुपीज, 50 रुपए की 8 नोट्स लेंगे और 1 नोट हम 100 रुपीज के लेंगे। ठीक है, 50 रुपीज 50 रुपीज का 8 नोट्स लेंगे और 100 रुपीस का 1 नोट लेंगे। ठीक है, सो दैट इज, सो अभी इतना हम लोगों ने लिया, टोटल 9 नोट्स हो गए अपना, अजय के पास 9 नोट्स थे बराबर। हमने हम लोगों ने क्या किया है, 8 नोट्स 50 रुपीस के ले लिए और 1 नोट 100 रुपीस के ले लिए। सो 8 प्लस 1 9 नोट्स हो गए। अभी हम लोगों को देखना है कि ये जो नोट्स है इसका वैल्यू 500 होता है कि नहीं। So the next step is you just have to do multiply. 8 multiply by 50. So 8 multiply by 50, you will get the answer as 400. 8 5 is 40 plus 1 0, that is 400. Okay. The next step is 1 note of rupees 100, that is 1 multiply by 100. That is 1 multiply by 100. So you will get the answer as 100. Okay. Now what you have to do? You have to do the addition of 400 plus 100. We'll do the addition of 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, 4 plus 1, 5. So, we'll get the answer as 500. So, aapko 500 answer mila? Yes. So, Ajay ke paas total kitne notes the? 9 notes the. So, 9 notes kaun se the? Uske paas 8 notes. Uske paas 50 rupees ke 8 notes the aur 100 rupees ke 1 note the. So, total uske 9 notes ho gaye. और वो 50 रुपीज और 100 रुपीज का हम लोगों ने वैल्यू फाइंड आउट किया और उसका टोटल वैल्यू कितना आता है 500 रुपीज। इज दैट क्लियर एवरीबडी? यस। इन दिस वे स्टूडेंट्स यू हैव टू सॉल्व दिस वर्ड प्रॉब्लम। सो सम यू कैन टेक, इट्स नॉट नेसेसरी दैट यू हैव टू टेक द 8 नोट्स ओनली ऑफ 50 रुपीज। नो, आपको जिस हिसाब से आपको नोट्स लेना है आप ले सकते हो, लेकिन 9 नोट्स ही होना चाहिए और उसका वैल्यू 500 ही होना चाहिए। अंडरस्टूड? लेट अस प्रोसीड फर्दर। नाउ स्टूडेंट्स फिफ्थ वन। फिफ्थ वन इज स्वाति हैज सम 100 रुपी नोट्स, 50 रुपी नोट्स एंड 20 रुपी नोट्स। इफ द टोटल वैल्यू ऑफ द नोट्स इज रुपीज 500, हाउ मेनी नोट्स ऑफ ईच डिनोमिनेशन डज स्वाति हैव। अभी देखो उन्होंने क्या बोला है कि स्वाति के पास कुछ 100 रुपीस के नोट्स है, स्वाति के पास कुछ 50 रुपीस के नोट्स है और 20 रुपीस के नोट्स है। स्वाति के पास कौन से नोट्स है, 100 रुपीस के, 50 रुपीस के एंड 20 रुपीस के नोट्स है। लेकिन उसके पास 100, 50 और 20 रुपीस के कितने नोट्स है वो हमें नहीं पता है, वो हमें फाइंड आउट करना है। और ये जो 100, 50 एंड 20 रुपीस के नोट्स है वो सब नोट्स को मिलाकर उसके पास कितने टोटल है 500। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है कि हाउ मेनी नोट्स ऑफ ईच डिनोमिनेशन डज स्वाति हैव। क्या फाइंड आउट करना है कि स्वाति के पास नोट्स का कितना डिनोमिनेशन है वो हमें
फाइंड आउट करना है। पहले हम लोग देखेंगे 100 रुपीज। सो टू नोट्स ऑफ 100 रुपीज, आपको क्या चाहिए? 500 रुपीज बनाना है, ठीक है? तो हम लोग 100 रुपीज के दो नोट लेते हैं, ओके? तो फिर उसके पास दूसरा कौन सा है? 50 रुपीज के नोट्स है, सो वी विल टेक 4 नोट्स ऑफ 50 रुपीज। और बाकी कौन सा है? 20 रुपीज, सो 5 नोट्स ऑफ 20 रुपीज, ठीक है? हम लोगों ने उसके पास 100 रुपीज है, 50 रुपीज एंड 20 रुपीज, तो उसके हिसाब से हमने 100, 50, 20 लिया और इतने नोट्स लिए। अभी देखना है ये नोट्स हम लोगों को कैलकुलेट करके उसके पास टोटल 500 होता है कि नहीं होता है, ठीक है? सो टू नोट्स ऑफ रुपीज 100, दैट इज 2 × 100, दैट इज इक्वल टू 200, 2 × 100, दैट इज इक्वल टू 200, ओके? नेक्स्ट इज व्हाट? 4 नोट्स ऑफ 50 रुपीज, सो 4 × 50, 4 × 50 इज इक्वल टू 200, बिकॉज 4 × 5 = 20 एंड दैट 10, सो दैट इज 200, ओके? एंड 5 नोट्स ऑफ 20, सो दैट इज 5 × 20, सो 520, 5 × 20, यू विल गेट द आंसर एज 100, ओके? सो नाउ लेट अस डू द एडिशन, 0 + 0 + 0, 0 + 0 + 0, 2 + 2 = 4 + 1 = 5, yes, so after adding this, you got the answer as 500, yes, मतलब अभी हम लोगों को पता चला कि स्वाति के पास 100 रुपीस के नोट्स थे, 50 रुपीस के थे और 20 रुपीस के थे, तो ये सब नोट्स मिलाकर उसको 500 रुपीस उसके पास थे, लेकिन उसके पास 100 रुपीस, 50 रुपीस और 20 रुपीस के कितने नोट्स थे वो हमें नहीं पता था, तो हम लोगों ने वो फाइंड आउट किया, यस, तो उसके पास 100 रुपीस के 2 नोट्स थे, 50 रुपीस के 4 नोट्स थे और 20 रुपीस के 5 नोट्स थे, ठीक है? यू कैन मेक द चेंजेस इन द नोट्स ऑल्सो, यू कैन डिफर द नंबर ऑफ नोट्स अकॉर्डिंग टू यू, बट यू हैव टू मेक keep in mind that your value should be 500 rupees. Is that clear? Okay. Now let us study further. Now students, on page number 68, question number 6 and 7, solve these two questions on your own. This is a problem set question only. जो अभी हम लोगों ने सीखा वर्ड प्रॉब्लम्स का, वैसे ही वो दो क्वेश्चंस एंड दोज आर इजियर क्वेश्चंस, ओके? सो यू जस्ट हैव टू सॉल्व इट ऑन योर ओन, इफ यू विल नॉट अंडरस्टैंड दोस क्वेश्चन यू कैन आस्क मी द डाउट, इज दैट क्लियर? ओके, नाउ लेट्स सी फर्दर। ओके, नाउ 6th एंड 7th स्टूडेंट, दैट सम both the sums you have to solve it on your own, that is your homework part. 8th one, we are solving the 8th one. Which note is visible to you all? कौन सी नोट आपको दिख रही है? 100 रुपीस की, yes. और उन्होंने क्या बोला है? 100 रुपीस, 10 नोट्स ऑफ 10 रुपीस. अगर आप 10 रुपीस के 10 नोट्स लेंगे तो कितना मिलता है आपको? 100 रुपीस, yes. सेकेंड इज 2 नोट्स ऑफ 50 रुपीज, और 50 रुपए के 2 नोट्स लेंगे तो आपको कितना मिलेगा? 100 रुपीज, यस, वेरी गुड। सो वी हैव टू राइट इन द बॉक्स दैट व्हाट द वैल्यू ऑफ अ 100 रुपी नोट इज डैश टाइम्स दैट ऑफ 10 रुपी नोट, मतलब 100 रुपी का नोट बनाने के लिए 10 रुपी का कितना नोट लगेगा? टाइम्स मीन्स मल्टीप्लाई, दैट इज 10। इफ यू टेक 10 टाइम्स दैट ऑफ 10 रुपीज, 10 × 10 यू विल गेट 10 note, or sorry, 100 rupees, right? So the in the similar way, the second one is the value of a 100 rupee note is dash times that of 50 rupees notes. And the 50 rupees ke kitne notes? 2 notes. Okay, so 2 times means 2 bar agar 50 rupees ke note lenge, to aapko 100 rupees milega. 10 times agar 10 bar aap 10 rupees ke note lenge, to aapko 100 rupees milega. Is that clear? Okay. So this one is of 8th one. Now viewers, on the same page number 68, question number 9 and 10, solve these two questions on your own. Again, question number 9 and 10, these are the similar one which I have explained you all, the question number 8, jo 8th one sikhaya,
के तरह ही है, 9th एंड 10th वन, दैट इज ऑफ 500 एंड 2000 रुपीज, एंड इट इज ऑल्सो वेरी इजी. सो यू आई वॉन्ट दैट यू शुड सॉल्व इट ऑन योर ओन, एंड इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन टेल मी. ओके. Now students, this is your homework for today, that is solve all the questions on page number 67 and 68 in your combined book 2. So students, page number 67 और 68 के maximum questions मैंने आपको ये video में explain किए, only question number 6, 7 and 9, 10 मैंने आपको solve करने के लिए बोला है, that is your homework part, but you have to complete all the questions which are explained in the video and which questions I have given you all to solve it on your own. All those questions, you have to complete those questions in your combined book number 2, that is on page number 67 and 68. Okay, and students, you have to complete your homework and you have to send it to me on my personal number by today itself before 6 p.m. Is that clear? Okay, and students, you have to send me your homework. And students, with this we are going to end our today's lecture. And one more thing, that with these students we have completed our third next chapter, that is coins and notes. We have finished our chapter coins and notes over here. Okay, in the next lecture we will start with the new chapter. Is that clear? And students, if anybody is having any doubts related to this chapter, you are free to ask me on my WhatsApp number. Is that clear? Okay. With this, we will end our today's lecture. Thank you.